ओह वाह! ये देखो गुड्डा। ओहो वाह! दो गुड्डे और जेसीबी यहाँ पर क्या कर रही है? ओहो ये देखो बड़ी वाली जेसीबी ट्रक है, वाटर टैंकर। ओहो वाह! और ये क्या है भाई? ओह नो! ये देखो स्नैक। ओह नो! ये देखो कितना भारी है। ओहो ये कितना लंबा है। ओह नो यार, यहाँ पर कैसे आ गया स्नैक? ओह नो, मैं क्या करूं? चलो चलो भाई। ओह हो वाह! ये देखो यहाँ पर कितने सारे जानवर ट्रक पे लदे हुए हैं और ये सब कहाँ पे जा रहे हैं पता नहीं। और ये देखो छोटी वाले ट्रक। ओह वाह! और देखो देखो देखो। ओह चिंटू, क्या हाल है चिंटू? चलो यार कहीं घूमने उमने चलते हैं। चलो चलो ट्रैक्टर पे बैठो। वाह! ये देखो चिंटू बैठ गए और ट्रैक्टर चलने लगा। चलो ईंट लेके आते हैं, यहाँ पर बाउंड्री कराएंगे। ओहो वाह! ये देखो यहाँ पर है ईंट। चलो चलो इसको लोड करना है भाई। चिंटू आप यहीं पर उतर जाओ और मैं पहले एक चक्कर इसको घर पे छोड़ कर आता हूँ। चलो यहाँ पर उतर जाओ। वाह वेरी नाइस चिंटू। वाह ये देखो ये सारे ईंट लोड कर लो भाई अपने ट्रैक्टर में। वाह ये देखो वाह जल्दी से लोड कर लो। ओहो वाह ये देखो। और देखो ईंट है यहाँ पे और टायर भी है। ये किस काम आएगा टायर भाई? ओहो वाह ये देखो हमारी ईंट ये सारी की सारी लोड हो रही है। चलो भाई जल्दी से लोड कर लो। वाह ये देखो लोड हो जा रहे हैं ईंट हमारी। वाह वेरी नाइस, हमारी ईंट पूरी की पूरी लोड हो गई। और चलो चलो ट्रैक्टर को आगे बढ़ाओ। वाह ये देखो हमारा ट्रैक्टर आगे बढ़ने लगा। आराम से भाई। ओह नो, आराम से लेके चलो ट्रैक्टर को। वाह ये देखो और देखते रहो। चलो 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 आराम से चलो। ओह नो, ये कौन? ओह हो वाह! ढोल बजैया यहाँ पर क्या कर रहे हो? चलो थोड़ा ढोल ही बजा दो यार, सुन लूँ। चलो ओह हो वाह यार, क्या बजाते हो आप? वाह यार ढोल बजैया, आपने बहुत अच्छा ढोल बजा रहे हैं। वाह चलो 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 बजाते रहो यार, बजाते रहो ढोल बजैया। बहुत ही मज़ा आ रहा है आपकी ढोल बजाते हुए। ओह हो वाह! ओह वाह देखो कितना अच्छा ढोल बजैया और ढोल बजा रहा है। ओह वाह! चलो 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 बस करो भाई ढोल बजैया। अब मैं चलता हूँ। चलो भाई ट्रैक्टर वाले, ट्रैक्टर को आगे बढ़ाओ। वाह ये देखो अभी लगता है ढोल बजैया ढोल ही बजा रहे हैं, यहाँ तक सुनाई दे रहा है। चलो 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 अब आप आगे चलो ट्रैक्टर लेके। ओहो वाह! ये देखो हमारा ट्रैक्टर पहुंचने वाला है घर पे। ये देखो ओह नो, यहाँ पर तो स्नैक है। अब मैं कैसे इसको आगे लेके चलूँ भाई? चलो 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 चलो, मैं इस स्नैक को यहाँ से इस बेलचे से दूर कर देता हूँ। चलो चलो दूर करो भाई दूर करो। ओह वाह ये देखो ये जाली भी गिर गई। चलो चलो इसको भी लेवल में कर दो। वाह! और चलो अपना ट्रैक्टर लेकर आओ, आराम से लेकर आना भाई आराम से। ओह हो वाह! ये देखो हमारा ट्रैक्टर आ गया। वेरी नाइस वेरी नाइस। वाह बच्चों, चलो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और मैं इन सारी ईंटों को यहाँ पर उतार देता हूँ। वाह! ओहो वाह! ये देखो हमारी ट्रॉली खाली हो चुकी है बिल्कुल ही। ओह वाह! ये देखो हमारी ट्रॉली खाली हो चुकी है और देखो यहाँ पर स्नैक कितना लंबा है। ओहो वाह! और देखो कितनी गाड़ियाँ हैं हमारे पास। वाह! चलो भाई चिंटू को लाने। चलो चलो ट्रैक्टर को जल्दी आगे बढ़ाओ, चिंटू वहाँ पर इंतज़ार कर रहे हैं। वाह! ये देखो भाई चिंटू हम भी आ गए आपको लेने। वाह चिंटू क्या हाल है, ठीक हो? चलो चलो घर पे चलो, घर पे चलो, घर पे चलो। चलो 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 अभी रास्ते में आपको मैं ढोल बजैया से मिलाता हूँ। ढोल बजैया बहुत ही अच्छी ढोल बजा कर सुनाएंगे आपको। वाह यहाँ पर रुक गए। चलो भाई ढोल बजैया इनको भी सुना दो अपनी ढोल। चलो जल्दी बजाओ। वाह ये देखो भाई चिंटू ढोल बजा रहे हैं, ढोल बजैया। मज़ा आया? मज़ा तो आया ही होगा। चलो भाई ढोल बजैया बजाते रहो बजाते रहो बजाते रहो। वाह ये देखो चिंटू को मज़ा आ रहा है।
ढोल इनकी सुनते हुए। चलो भाई ढोल बजाइया, जमा कर बजाओ यार, जमा कर बजाओ। ओहो वाह। चलो भाई चिंटू मज़ा तो आया, बस करो यार ढोल बजाइया, अब चलते हैं घर पे। और यार बस करो यार, मैं बोल रहा हूँ। अरे यार बात तो मानो ढोल बजाइया, बस करो। ओहो नो यार, कैसे इंसान हो आप, ढोल बजाते ही रहते हो। जब बोल दिया बस करो यार, चलो चलो अब आगे बढ़ाओ ट्रैक्टर को। ओहो वाह, ये देखो हमारा ट्रैक्टर जा रहा है घर पे। वाह, ये देखो घर के पीछे। चलो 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 भाई, आराम से लेके चलो। ओह नो, ये हमारा ट्रैक्टर खड़ा क्यों हो जा रहा है भाई। ओह हो वाह, ये देखो आराम से भाई। वाह, ये देखो हमारा ट्रैक्टर अपने घर पे पहुंच गया। चलो चलो चलो। ओ भाई चिंटू, घर पे पहुंच गए घर पे। चलो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो। मिलता हूँ अगली वीडियो में।